एक दिन बंदर को जंगल की जमीन के नीचे मिला एक चमकता घूमता टमाटर। उस पे लिखा था टाइम टमाटर, सिर्फ एक काटो 100 साल जाओ। बंदर ने हल्की सी काट ली और जैप, वो पहुंच गया 100 साल पीछे। वहां पेड़ छोटे थे, तोते रैप गाते थे और केले की जगह उगते थे गाजर। अब बंदर को चाहिए दूसरा टाइम टमाटर, लेकिन उसे मिलेगा तभी जब वो जंगल के पहले शेफ को रेसिपी वापस दे।